भाई इस कुएं में बीड़ी वाला भूत रहता है, मेरे पास एक ही बीड़ी है। भाई दिन में कौन सा भूत आता है? आता है भाई। बीड़ी चाहिए मुझे। क्या होगा मेरा? मेरे पास तो एक ही बीड़ी है। मरने के लिए तैयार हो जाओ। क्यों ले रहा है? ये इधर आ, ये खींचे नहीं जा रही। यही ठीक है।